इसके अंदर एक और फंक्शन है। मान लो कि कोई छोटा बेबी है जिसको गाड़ी नहीं चलानी, वहाँ पे झूला खिलाना हो तो झूला खिलाने का भी सिस्टम है इसके अंदर गाइस। देखो अभी तो बैटरी डिस्चार्ज है, लेकिन उसके बाद देखो इस तरीके से झूला आता जाएगा गाड़ी के अंदर, चलती जाएगी। ये देखो वैसे आगे पीछे होती रहेगी। ये सीट बेल्ट है, ये खोलो और लगा दो और बिठा दो आराम से। साइलेंसर भी है।